हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। और आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेड का हलवा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। और यहाँ पे मैंने ब्रेड ले लिया, इनके किनारे कट कर लूँगी मैं यहाँ पे। और ये देखिए, यहाँ पे मैंने किनारे से हटा दिए हैं ब्रेड को। अब मैंने हाथ से क्रश कर लूँगी सारे ब्रेड्स को। और ये देखिए, यहाँ पे मैंने ब्रेड को अच्छे से क्रश कर लिया है। और हलवा बनाने के लिए मैंने लिया है हाफ कटोरी मिल्क पाउडर, 1 कटोरी शुगर, थोड़े से काजू बादाम और 2 गिलास मिल्क लिया है। और यहाँ पे मैंने अब कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में 2 चम्मच घी ऐड कर दूँगी। और जब घी मेल्ट हो जाएगा तो इसके अंदर मैं ब्रेड जो क्रश करके रखा है वो सारे अंदर डाल दूँगी इसके। और घी मेल्ट हो चुका है तो इसके अंदर मैं अब सारे जो ब्रेड डाल दूँगी। और अब अच्छे से घी के अंदर ब्रेड को मिक्स कर लूँगी। और ये हलवा बहुत ही टेस्टी बनता है, सच में बहुत टेस्टी लगता है ये हलवा। जब तक हमारा हलवा इधर पक रहा है, यहाँ पे मैं मिल्क बॉईल होने के लिए रख दूँगी। जो हमने 2 गिलास मिल्क लिया था वो बॉईल कर लूँगी। हलवे में हम बॉइल्ड मिल्क ही यूज करेंगे। और ये देखिए, हमारे हलवे का कलर चेंज होने लगा है। यहाँ पे ब्राउन ब्राउन कलर हो रहा है ये। और इधर हमारा मिल्क भी बॉईल हो गया है और हलवे का कलर भी बहुत अच्छे से चेंज हो गया है। अब इसके अंदर मैं जो हाफ कटोरी मिल्क पाउडर लिया था वो ऐड कर दूंगी। मिल्क पाउडर को अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमने मिल्क बॉईल किया है वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। और मिल्क ऐड करने के बाद मिल्क पाउडर ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 2 मिनट के लिए इसको पकाएंगे, फिर इसके अंदर हम शुगर ऐड कर देंगे। और अब मैं इसके अंदर जो 1 कटोरी शुगर ली थी वो ऐड कर दूँगी। शुगर आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम ज़्यादा। और शुगर डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको 5 मिनट के लिए और पकाएंगे अच्छे से। और ये देखिए, हमारा हलवा बनके रेडी हो गया है। और मैं इसको सर्व करने के लिए कटोरी में निकाल देती हूँ। और हलवा बहुत ही टेस्टी बना था, सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी हलवा बना था। मिल्क पाउडर डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ गया था।